पीएम नरेंद्र मोदी की मिमिक्री के लिए चर्चित श्याम रंगीला ने उत्तर प्रदेश की वाराणसी लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। श्याम रंगीला पीएम नरेंद्र मोदी को चुनौती देंगे। उन्होंने सोमवार को ही ट्विटर पर इसके बारे में ऐलान किया था कि वे वाराणसी से चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि पता नहीं कौन कब नामांकन वापस ले ले। उनके इस ट्वीट को लोग व्यंग्य के तौर पर देख रहे थे, लेकिन अब उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए इस बात की पुष्टि की है। रंगीला का कहना है कि वे इस सप्ताह के अंत तक वाराणसी पहुंचेंगे और पीएम मोदी के खिलाफ नामांकन दाखिल करेंगे। मिमिक्री आर्टिस्ट श्याम रंगीला ने कहा कि वे ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताकि लोकतंत्र जिंदा रहे। उन्होंने कहा कि आजकल किसी का पता नहीं कि कौन कब नामांकन वापस ले ले। ऐसे में वे मैदान में डटे रहेंगे और जनता को ये संदेश देंगे कि चुनाव होगा और लोग उनके लिए भी मतदान कर सकते हैं। 29 साल के श्याम रंगीला पीएम मोदी की मिमिक्री से चर्चा में आए हैं। वे कॉमेडी शो में हिस्सा ले चुके हैं। उन्होंने कहा, मैं पूरे दिल से चुनाव लड़ने की तैयारी में हूं और वाराणसी जाने वाला हूं। श्याम रंगीला ने कहा, हम कम से कम ये कहने के लिए वहां पर खड़े हुए होंगे कि हम यहां पर लोकतंत्र खतरे में नहीं आने देंगे। यहां लोगों को वोट के लिए विकल्प मिलेगा। सूरत और इंदौर जैसी स्थिति नहीं होगी। बता दें कि इंदौर और सूरत में कांग्रेस के उम्मीदवारों ने नाम ही वापस ले लिए हैं। सूरत में तो भाजपा कैंडिडेट की निर्विरोध जीत मिलने की राह साफ हो गई है। इसके अलावा इंदौर में भी अब कोई मुकाबला नहीं है और छोटे दलों या फिर निर्दलीय प्रत्याशी भी अब मैदान में नहीं है। चुनाव लड़ने पर ईडी के डर के सवाल पर रंगीला ने कहा, मुझे इसका कोई डर नहीं। रंगीला ने कहा, यदि मेरे खाते चेक किए जाएं तो उनमें कुछ नहीं मिलेगा। मैं तो असली फकीर हूँ जो झोला उठाकर चल देंगे जी। श्याम रंगीला ने कहा, मैं एक और दौर में नरेंद्र मोदी का फैन था। उन्होंने कहा कि 2016 और 17 तक मैं भक्त था, लेकिन मेरे ऊपर पाबंदियां लगाई गई। उन्होंने कहा, मुझे टीवी शोज के ऑफर मिलते थे, लेकिन जब मैं पहुंचता तो देखता कि स्क्रिप्ट मुझे मंजूर नहीं और मुझे हटा दिया जाता। एक के बाद एक शो में ऐसा ही हुआ। रंगीला ने कहा कि ऐसा जब कई बार हुआ तो पता लगा कि कॉमेडी में भी राजनीति आ गई है। आप देख रहे हैं सौगंध टीवी, सौगंध वतन की।